मैं टकला हो जाऊंगा अगर 1 मिनट के अंदर आपको हंसा नहीं पाया तो एक बार पप्पू बिना पढ़े एग्जाम देने चला गया। पप्पू को कुछ भी नहीं आता था। एग्जाम चालू हुआ और पेपर देखकर ही पप्पू डर गया। बहुत देर तक बिना कुछ लिखे वो खाली बैठा रहा। आखिर में उसने हिम्मत जुटाई और लिखने का सोचा, लेकिन उसे तो कुछ आता ही नहीं था। इसलिए उसने लिखा, गाय हमारी माता है, हमको कुछ नहीं आता है। और इतना लिखकर उसने अपनी आंसर वाली कॉपी मास्टर जी को दे दी। मास्टर जी ने पप्पू की आंसर शीट पढ़ी, लेकिन उसे बिना कुछ बोले ही भेज दिया। पप्पू खुश हो गया। उसे लगा कि मास्टर जी को दया आ गई है और उसने सोचा कि अब तो मैं पास हो ही जाऊंगा। थोड़े दिन बाद रिजल्ट आया, लेकिन रिजल्ट में जो हुआ वह सुनने से पहले दोस्तों, आपकी मॉम की लॉटरी लगेगी। अगर इस वीडियो को लाइक किया, चैनल को सब्सक्राइब किया और कमेंट में अपनी प्यारी मम्मी के लिए रेड दिल भेजा, हाँ, तो रिजल्ट आया और पप्पू फेल हो गया था। और मास्टर जी ने रिजल्ट में लिखा था, भैंस हमारा बाप है, नंबर देना पाप है।